Hello student, how are you all? I hope you all are fine. Welcome to our online class from LPM Public School situated in Gola Bazar, Gorakhpur. This is your subject teacher of Hindi. Student, प्रीवियस क्लासेस में हमने दिन और महीनों के नाम हमने पढ़ा था। आई होप आपको दिन और महीनों के नाम लर्न हो गए होंगे और आपने लिखने की भी प्रैक्टिस कर ली होगी। अब स्टूडेंट हम आगे बढ़ते हैं। चैप्टर नंबर 21 तक आपने स्टडी कर लिया है। आज हम चैप्टर 22 रीड करेंगे। ओके, 22 चैप्टर है बच्चों पशु पक्षियों की बोलियाँ। सो स्टूडेंट टेक आउट योर हिंदी व्याकरण बुक। पशु पक्षियों की बोलियाँ। बच्चों आप जानते हैं जैसे आप और हम अपने शब्दों को बोलते सुनते और समझते हैं, उसी तरीके से पशु पक्षी भी अपनी आवाज़ में कुछ न कुछ कहते हैं। ओके, उनकी आवाज़ सुनते ही हम तुरंत उन्हें पहचान जाते हैं। जैसे बच्चों आपने देखा होगा कौवे की आवाज़ सुन के आप जान जाते हैं गाय है या फिर कोई अन्य जानवर, कुत्ता है। उनकी भी अलग अलग आवाज़ें हैं जिनको आप सुन के तुरंत पहचान लेते हैं कि ये कौन से जानवर की आवाज़ है। ओके, हर जानवर अपनी अपनी भाषा में कुछ न कुछ बोलते हैं, उनकी भाषा अलग अलग होती है। तो बच्चों आज हम इन्हीं भाषाओं के बारे में पढ़ेंगे कि पशु पक्षी क्या बोलते हैं, किस तरीके से इनकी क्या लैंग्वेज, क्या भाषा होती है। ओके, तो नीचे पशु पक्षियों की कुछ बोलियां लिखी हैं, उन्हें ध्यान से पढ़िए। बच्चों अब हम इन्हें ध्यान से पढ़ते हैं। तो बच्चों यहाँ देखेंगे ये किसका चित्र है? कुत्ते का। ओके, ये कुत्ते का चित्र है। कुत्ता कैसे बोलता है? कुत्ते की आवाज़ को हम क्या कहते हैं? कुत्ते की आवाज़ को हम बोलते हैं भौंकना। आप कहते हैं ना कुत्ता भौंक रहा है। ये देखिए ये गधे का चित्र है। गधा क्या करता है? रेंकना। गधे की आवाज़ को हम रेंकना कहते हैं। ओके, यहाँ आप देखेंगे मेंढक। मेंढक की आवाज़ क्या होती है? टर्राना। मेंढक क्या करता है बच्चों? टर्राता है। बिल्ली, बिल्ली क्या करती है? म्याऊं म्याऊं करती है। ओके, बिल्ली म्याऊं म्याऊं करती है। बच्चों आप सबने अपने घरों में बिल्ली ज़रूर देखी होगी, उसकी आवाज़ आपने सुनी भी होगी। गाय, बच्चों गाय तो पशु है। गाय पशु जो है आप सबके आसपास रहते होंगे, डोमेस्टिक एनिमल हैं ये लोग। तो आपने देखा होगा गाय को, गाय कैसे बोलती है? गाय की आवाज़ आपने सुना होगा। गाय की आवाज़ को हम क्या कहते हैं बच्चों? रंभाना। जैसे गाय बोलती है उसे हम कहते हैं रंभाना। ओके, बकरी, बकरी भी क्या है? आपका पेट एनिमल है। ओके, और बकरी की आवाज़ को हम कहते हैं मिमियाना। ओके, शेर, शेर आपको पता है बच्चों शेर क्या है? शेर एक जंगली जानवर है, वाइल्ड एनिमल है। शेर की आवाज़ क्या है? दहाड़ना। शेर दहाड़ता है। ओके, और शेर को क्या कहते हैं हम? जंगल का राजा भी कहते हैं। घोड़ा, बच्चों घोड़ा क्या करता है? घोड़ा हिनहिनाता है। ओके, सांप, सांप आपको पता है बच्चों सांप एक जहरीला जानवर है और ये आपका रेप्टाइल्स में आता है। ओके, रेप्टाइल्स रेंगने वाले जानवरों में आता है। ये क्या करता है? फुफकारता है। सांप की आवाज़ जो है फुफकारना कहलाती है। हाथी, हाथी क्या करता है बच्चों? हाथी चिघाड़ता है। ओके, ऊँट, ऊँट आपने देखा होगा बच्चों, रेगिस्तान का जहाज कहते हैं ऊँट को। ये रेगिस्तानी इलाकों में पाया जाता है और ये वहाँ पे सामान ढोने के काम आता है। ओके, ऊँट की आवाज़ को हम क्या कहते हैं? बलबलाना। ओके, ऊँट की आवाज़ होती है बलबलाना। कबूतर, अब आप यहाँ पे आपने देखा पशुओं की आवाज़, अब यहाँ पे पक्षियों की आवाज़ देखेंगे। पक्षियों की आवाज़ में कबूतर कैसे बोलता है बच्चों? कबूतर बोलता है गुटर गूं। कौवा कैसे बोलता है? कौवा कहता है काँव काँव। चिड़िया कैसे बोलती है? चिड़िया चहचहाना। चिड़िया की आवाज़ होती है चहचहाना। मोर कैसे बोलता है? मेऊ मेऊ। मोर मेऊ मेऊ बोलता है। कोयल कैसे बोलती है? कोयल की आवाज़ कूकना होती है। मुर्गा कुकड़ू कू बोलता है। मक्खी भिनभिनाना। मक्खी क्या करती है? भिनभिनाती है। भंवरा, भंवरा गुंजारना। भंवरा की गुंजार होती है। तोता कैसे बोलता है? टें टें। उल्लू की आवाज़ क्या होती है? घुघुआना। हंस कूंजना। ओके,
तो ये बच्चों आपके पशुओं की आवाज़ और पक्षियों की आवाज़। आई रिपीट अगेन, एक बार हम और रिपीट करते हैं। कुत्ता भौंकना, गधा रेंकना, मेंढक टर्राना, बिल्ली म्याऊं म्याऊं, गाय रंभाना, बकरी मिमियाना, शेर दहाड़ना, घोड़ा हिनहिनाना, सांप फुफकारना, हाथी चिघाड़ना, ऊँट बलबलाना, कबूतर गुटर गूं, कौवा काँव काँव, चिड़िया चहचहाना, मोर मेऊ मेऊ, कोयल कूकना, मुर्गा कुकड़ुकू, मक्खी भिनभिनाना, भौरा गुंजारना, तोता टें टें, उल्लू घुघुआना, हंस कुंजना। ओके, अब नेक्स्ट है बच्चों, जानिए इनके बच्चे। बच्चों जैसे मनुष्यों के बच्चे होते हैं वैसे पशुओं के भी बच्चे होते हैं। तो पशुओं के बच्चों को आप किस नाम से जानते हैं, किस नाम से उन्हें बुलाते हैं? आइए हम पढ़ते हैं। बच्चों बकरी के बच्चे को हम बोलते हैं मेमना। ओके, बकरी का बच्चा मेमना होता है। कुत्ते के बच्चे को हम बोलते हैं पिल्ला। ओके, गाय के बच्चे को हम क्या बोलते हैं? बछड़ा बोलते हैं। मुर्गी का चूज़ा, मुर्गी के बच्चे को हम चूज़ा कहते हैं। हिरन का बच्चा जो होता है हिरनौटा होता है। शेर के बच्चे को हम शावक कहते हैं, जिसे आप इंग्लिश में कब कहते हैं। और बिल्ली के बच्चे को बिलौटा बोलते हैं। ओके, बिल्ली का बच्चा क्या होता है? बिलौटा। ओके, बकरी का मेमना, कुत्ते का पिल्ला, गाय का बछड़ा, मुर्गी का चूज़ा, हिरन का हिरनौटा, शेर का शावक और बिल्ली का बिलौटा। ओके, नेक्स्ट है बच्चों अभ्यास है इस चैप्टर के। नीचे कुछ पशु पक्षियों के घरों के चित्र दिए गए हैं। पशु पक्षियों के नामों को उनके घर तक रेखा खींचकर मिलाइए। तो बच्चों ये देखेंगे आप, ये किसका फिगर है? ये है छत्ता। छत्ते में कौन रहता है बच्चों? छत्ते में रहती है मधुमक्खी। आप यहाँ देखेंगे शेड है ना, टीन शेड। इसमें कौन रहता है? गाय। ओके, आप नेक्स्ट देखेंगे इसमें कौन रहता है? चूहे रहते हैं यहाँ पे। और बिल में कौन रहता है बच्चों? बिल में सांप रहता है। गुफा में कौन रहता है? शेर रहता है। चिड़िया, यहाँ पे चिड़िया रहती हैं। ओके, चिड़िया यहाँ घोंसले में चिड़िया रहती है। मुर्गी यहाँ पे घरों में रहती है, मुर्गी का ये घर है। और नेक्स्ट है बच्चों इसमें स्टेबल, अस्तबल में कौन रहता है? घोड़ा रहता है। ओके, मधुमक्खी छत्ते में रहती है बच्चों, अस्तबल में घोड़ा रहता है, और बकरी लैंड पे मीन्स ज़मीन पे बकरी रहती है। यहाँ पे बकरी का ये घर है। बकरी कहाँ रहती है? ज़मीन पे, घास वाली जगह पे बकरी रहती है। ओके, और घोंसले में चिड़िया रहती है, गुफा में शेर रहता है, बिल में सांप रहता है, अस्तबल में घोड़ा रहता है। ओके, नेक्स्ट टीन सेट में गाय होती है, गाय रहती हैं। टीन सेट जो आपके घर के सामने आपने देखा होगा गाय को रहने के लिए बनाते हैं, तो उसमें गाय रहती है। ओके, नेक्स्ट है नीचे कुछ पशु पक्षियों की बोलियां दी गई हैं, उनका चित्रों से मिलान कीजिए। ओके बच्चों, यहाँ पे देखेंगे आप कुछ पशु पक्षियों की बोलियां, जैसा कि आपने पढ़ा अभी, तो इसे आप रेखा खींच के मिलाएंगे। ओके, भिन भिनाना, बच्चों कौन भिन भिनाता है? तो मक्खी भिन भिनाती है। हिनहिनाता कौन है? घोड़ा, घोड़े की आवाज़ हिनहिनाना कहलाती है। चिघाड़ना किसकी आवाज़ है बच्चों? हाथी की। ओके, टर्राना मेढक की, दहाड़ना शेर की, और रंभाना गाय की। ओके, ये है आपके पशु पक्षियों की बोलियां, जिसे आपने पशु पक्षियों के साथ आपने मैच किया। ओके, एक बार और मैच करते हैं। घोड़ा हिनहिनाना, चिघाड़ना हाथी, भिनभिनाना मक्खी, ओके, टर्राना मेढक, गाय रंभाना और शेर दहाड़ना। तो बच्चों मैंने आपको पशु पक्षियों की बोलियां, पशु पक्षी कहाँ रहते हैं, उनके घर, कौन से पशु कौन से पक्षी कहाँ पे रहते हैं, उनके घरों को हम क्या कहते हैं, और उनकी आवाज़ अर्थात उसकी बोली को क्या कहते हैं, ये चीज़ें आपने इस चैप्टर में पढ़ा। ओके स्टूडेंट, इसको आप लर्न करेंगे
और पशु पक्षी की बोलियाँ और उनके घरों के नाम को आप याद करेंगे। ओके स्टूडेंट, तो नेक्स्ट क्लास में फिर हम नेक्स्ट चैप्टर को पढ़ेंगे। ओके, आप इस चैप्टर को अपनी बुक में भी फिल कर लेंगे। ओके स्टूडेंट, इसको आप बुक अपनी फिल कर लेंगे इस चैप्टर की, और जो प्रीवियस चैप्टर है उन्हें भी आप, मैंने बुक का PDF भेजा है तो उसे आप फिल कर लेंगे। ओके, सो स्टूडेंट, थैंक यू एंड टेक केयर।